पत्नी कहाँ पर हो? पति स्कूटर से गिर गया हूँ, एक्सीडेंट हो गया है, हॉस्पिटल जा रहा हूँ। पत्नी ध्यान रखना, टिफिन टेढ़ा ना हो जाए वरना दाल गिर जाएगी। एक बार संता और बंता रजाई में सो रहे थे। संता बोला, यार रजाई में पाद मार और गर्म कर दे। तो बंता ने रजाई के अंदर पोटी कर दी और बोला, ले मैंने आग लगा दी। सुनो, मेरे मुंह में मच्छर चला गया, अब क्या करूं? पति, पगली ऑल आउट पी ले, 6 सेकंड में काम शुरू। चिंटू और मिंटू बात करते हुए, चिंटू यार कल घर रात देर पहुंचा, डोरबेल बजाई पर बीबी ने दरवाजा खोला ही नहीं, पूरी रात सड़क पर गुजारी। मिंटू, फिर सुबह बीबी की खबर ली कि नहीं? चिंटू, नहीं यार, सवेरे दारू उतरी तो याद आया, अभी तो मेरी शादी ही नहीं हुई और चाबी तो जेब में थी। आलसी बेटा, पापा एक गिलास पानी देना। पापा खुद उठकर पी ले। बेटा प्लीज दे दो ना। पापा, अब अगर पानी मांगा थप्पड़ मारूंगा। बेटा थप्पड़ मारने आओ तो पानी लेते आना। पत्नी की सहेली मिलने आई। पति उसी के साथ हंस हंस कर बातें करने लगा। पत्नी वहीं बैठी उनकी बातें सुन रही थी। इसी बातचीत के बीच पति ने पत्नी से कहा, प्रिय, गैस पर चढ़ी दाल जल रही है। पत्नी, दाल जले तो जले, पर मैं तुम्हारी दाल ना गलने दूंगी। मास्टर जी, तुमने कभी कोई नेक काम किया है? पप्पू, हाँ सर, किया है। मास्टर जी, कौन सा? पप्पू, एक बार एक बुजुर्ग आराम से घर जा रहे थे, मैंने उनके पीछे कुत्ता लगा दिया, जल्दी पहुंच गए। चिंटू अपनी गर्लफ्रेंड को लेकर होटल डिनर कराने गया। चिंटू बोला, बेबी क्या मंगाऊं? गर्लफ्रेंड, मेरे लिए तो पिज्ज़ा मंगा लो और अपने लिए एम्बुलेंस मंगा लो। चिंटू, अरे एम्बुलेंस क्यों? गर्लफ्रेंड, पीछे देखो तुम्हारी बीवी खड़ी है। पति बाल कटवा कर घर लौटा तो पत्नी से पूछा, देखो मैं तुमसे 10 साल छोटा लगता हूँ या नहीं? हाजिर जवाबी। पत्नी बोली, मुंडन करवा लेते, ऐसा लगता अभी अभी पैदा हुए हो।